एक बहू ने इतना कह दिया कि सासू माँ मैंने सब्जी काट दी, तो सासू माँ नाराज हो गई। बोले बहू ऐसा नहीं बोलते सब्जी काट दी, ये हमारे संस्कार नहीं है, ऐसा बोलो कि सब्जी सुधार दी। 15 दिन बाद सासू माँ को कुत्ते ने काटा। भाभियों को क्या मजा आया सास सुधरने पे। उन्होंने पूरा ऐसा चित्र बना लिया कि ऐसे कुत्ते ने सास को काटा होगा। एक